بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں 92.8 ود سعدیہ افضال. ناظرین, آج سندھ سے, کراچی سے بہت زیادہ خبریں آتی رہیں. سب سے پہلے تو متحدہ قومی موومنٹ کے وفد کی ملاقات ہوئی وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ صاحب سے, اور میرپور خاص میں متحدہ کے اور پاک سرزمین پارٹی کے کارکنان کے درمیان جو کلیش سامنے آیا تھا اور اس کے بعد متحدہ کے کارکنان کو گرفتار کیا گیا تھا, اس پر ڈاکٹر فاروق ستار نے اور دیگر جو متحدہ کے رہنما اس وفد میں شامل تھے انہوں نے اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کرا آیا, اور وزیر اعلیٰ صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا, یہ اشورنس دی گئی کہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کی جائے گی. اس کے علاوہ دوسری خبر یہ آئی کہ سندھ ڈیموکریٹک الائنس, جو سندھ میں حکمران جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف بنایا گیا ہے, آج ان کی ریلی تھی حیدرآباد ٹنڈوالہ یار میرپور خاص سے ہوتی ہوئی عمر کوٹ تک پہنچی, اور ساتھ ہی ساتھ وسیم اختر صاحب اور ڈاکٹر عاصم حسین صاحب آج خصوصی عدالت میں پیش بھی ہوئے, اور ساتھ ساتھ انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے انیس قائم خان کی عدم گرفتاری پر بھی برہمی کا اظہار کیا. انیس قائم خانی جو اب پاک سرزمین پارٹی جوائن کر چکے ہیں مصطفیٰ کمال صاحب کی پارٹی, اس حوالے سے یہ بات کی گئی کہ وہ روزانہ ٹی وی ٹاک شوز میں تو نظر آتے ہیں لیکن عدالت میں انہیں کیوں پیش نہیں کیا جا رہا اور پولیس انہیں گرفتار کیوں نہیں کر پا رہی ہے, اس حوالے سے بھی بات کی گئی. لیکن آج ان تمام خبروں سے ہٹ کر سب سے زیادہ بڑی خبر اور تمام تر توجہ لے جانے والی خبر مظہر عباس صاحب کی دی نیوز میں اور جنگ میں چھپنے والی وہ سٹوری ہے جس میں وہ متحدہ قومی موومنٹ کے حوالے سے کچھ اہم انکشافات کا اظہار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور یہ سٹوری آپ ٹیلی ویژن سکرینز پر اب دیکھیں گے بھی جو اس کے چیدہ چیدہ نکات ہیں. اس میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ اطلاعات ہیں کہ متحدہ کے کراچی سے ایک اہم سیاسی رہنما کی گرفتاری کے امکانات ہیں, اور جو اعلیٰ سطح پر تحقیقات ہو رہی ہیں اس سے متحدہ کی وہ سیاسی شخصیت اور ان کے جو عسکری ونگ ہے متحدہ کا, اس کے حوالے سے جو نیکسز ہے وہ ڈیولپ ہوتا نظر آ رہا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ را کے ساتھ جو روابط ہیں جس کا بارہا ذکر ہوتا رہا, الزامات مختلف لگتے رہے, اب اس انکوائری اس انویسٹیگیشن کے حوالے سے وہ یہ بات کرتے نظر آ رہے ہیں. کتنا بڑا دھچکا ہوگا متحدہ قومی موومنٹ کے لیے اگر واقعی میں ایسا کچھ ہو جاتا ہے, اور ساتھ ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ این اے 245 اور پی ایس 115 میں جو ضمنی انتخاب ہونے والا ہے 7 اپریل کو, وہاں پر متحدہ بہت پر اعتماد ہے اپنی فتح کے لیے, اور جماعت اسلامی بھی کنٹیسٹ نہیں کر رہی, تو اگر 7 اپریل سے پہلے اس قسم کی کوئی خبر آتی ہے تو وہ کتنا بڑا سیٹ بیک ہوگا متحدہ کے لیے, اس پر بھی بات کریں گے. اور ساتھ ہی جو انیس قائم خانی صاحب کے حوالے سے آج عدالت نے بھی کہا, اور مظہر صاحب اس کا ذکر اپنی سٹوری میں بھی کر رہے ہیں کہ ان کو بھی کسی نہ کسی طرح سے کسی ایکشن کا سامنا آنے والے دنوں میں کرنا پڑ سکتا ہے, تو پاک سرزمین پارٹی کے لیے بھی کوئی اچھی خبر نہیں آ رہی. اسی پر مہمانوں سے بات بھی کریں گے, لیکن سب سے پہلے مظہر عباس صاحب جو خود اس سٹوری کے حوالے سے آج مزید ان سے جانیں گے, تفصیلات میں جائیں گے, ہمارے ساتھ کراچی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. بہت بہت شکریہ مظہر عباس صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. علی رضا آبدی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, ایم این اے ہیں متحدہ قومی موومنٹ کے, آپ کا بھی بہت شکریہ. شفقت محمود صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ایم این اے ہیں, لاہور میں آپ موجود ہیں, بہت بہت شکریہ شفقت صاحب آپ کی تشریف آوری کا بھی. مظہر صاحب, سب سے پہلے تو اتنے سارے انکشافات اور متحدہ قومی موومنٹ کے حوالے سے اتنی ساری خبریں, سر یہ بتائیے گا کہ واقعی میں کچھ ہونے جا رہا ہے, اور آپ کہتے ہیں کہ شاید کارنر کرنے کی کوشش ہو رہی ہے متحدہ قومی موومنٹ کو, یا کارنر ہوتی ہمیں نظر آئے گی ان جو اعلیٰ سطح کی تحقیقات ہیں ان سے آنے والے ریزلٹس کے نتیجے میں؟ سر شکریہ سعدیہ. دیکھیے, جو آپ نے دوسری بات کی ہے وہ زیادہ ہے کہ کارنر کرتی نظر آ رہی ہے, کارنرڈ ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے ایک الگ بات ہے, لیکن یہ وہ چیزیں ہیں جو ظاہر ہے جس کے بارے میں تحقیقات ہو رہی ہیں, اور تحقیقات کے نتیجے میں الٹیمیٹلی وہ چیز کو عدالت نے پروف کرنا ہے کہ جو الزامات ہیں وہ الزامات جو ہے وہ ثابت ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں, لیکن جو چیزیں سامنے آئی ہیں اس کے مطابق یہ بات کی گئی ہے. جو تحقیقات ہوئی ہیں, جو حال ہی میں تحقیقات ہوئی ہیں, اس کے نتیجے میں جو انٹیلیجنس ادارے ہیں وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جو حالیہ ہفتوں میں رینجرز پہ اٹیک ہوئے ہیں اس کے سلسلے میں انہوں نے جو 4-5 لوگوں کو گرفتار کیا ہے, انہوں نے اس طرح کی نشاندہی کی ہے جو بات شاید دوبارہ 90 تک جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے.
अब ये जाहिर है ये उनका जो रेंजर्स की पोस्ट पर हमले की बात है, अब अगर हम देखें मार्च में तीन हफ्तों में बहुत सारे हमें हमले होते नजर आए, गुलशन इकबाल में, नाजमाबाद में, कराची कोरंगी एरिया में 21 मार्च को, फिर 18 मार्च को और 13 मार्च को दो पोस्टों पर रेंजर्स की जो है वो हमला किया गया है, तो उसके नतीजे में जो लोग गिरफ्तार हुए हैं, ये स्टोरी ये जो आप बात कह रहे हैं क्या ये सजेस्ट करती है कि उनसे मिलने वाली मालूमात, उनसे मिलने वाली इत्तलात ये बता रही हैं कि किसी मुत्तहिदा के रहनुमा इन्वॉल्व्ड है ये सब कराने में जो उनके अस्करी विंग का बारहा जिक्र किया जाता है? देखिए ये इशारा उसी तरफ कर रहे हैं, जो जो इदारे इस सिलसिले में तहकीकात कर रहे हैं वो सही है गलत है वो एक अलग बात है, लेकिन वो इशारा इसी तरफ कर रहे हैं और उनका ये कहना है कि गालबन किसी एक और की गिरफ्तारी उन्हें मतवक्को है और अगर वो गिरफ्तारी हो जाती है तो फिर जिस रहनमा की तरफ वो इशारा कर रहे हैं उस रहनमा की गिरफ्तारी, एंड आई एम श्योर आप मुझे वो नाम नहीं बताएंगे वो एक रहनुमा का, जाहिर है अगर बताना होता तो मैं अखबार में ही लिख देता, लेकिन ये कि पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस को वो उसकी पॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस को वो कर रहे हैं, और गालबन अगर शायद जुमेरात को जो एपिक्स कमेटी का इजलास होना था वो नहीं हुआ, अगर शायद वो इजलास हो जाता तो वो बात आगे बढ़ जाती, गालबन वो इजलास अगले हफ्ते जो है मुतवक्को है और उसमें क्योंकि वो बड़े इम्पोर्टेंट लीडर हैं और जो एपेक्स कमिटीज़ के सिलसिले में ये पहले भी बातें हुई हैं कि कोई इम्पोर्टेंट फिगर अगर की गिरफ्तारी होगी तो उस सिलसिले में वज़ीर आला सिंध को और कोर कमांडर को एतमाद में लिया जाएगा, ये तो एक इसका एक आस्पेक्ट है, और जहां जो मुबैना तौर पे कुछ लोगों के बारे में उन्होंने जो गिरफ्तारी की है रॉ के हवाले से, वो उसमें वो किसी तरह डायरेक्टली MQM की लीडरशिप को अब तक नहीं लाए हैं, वो उन्हीं की हद तक उन्होंने महदूद रखा है कि इनकी ट्रेनिंग्स वगैरह हुई हैं, लेकिन इसमें इसका दिलचस्प दूसरा पहलू ये है जिस तरह जिसकी आपने भी अभी वो की कि जो बाय इलेक्शंस हो रहे हैं कराची में उसमें MQM की जो ट्रेनिंग्स हो रही हैं उसमें MQM में बड़ी तादाद में लोग आ रहे हैं, दूसरी तरफ मुझे वो एक्टिविटीज़ उस हद तक नहीं नज़र आ रही, जमात इस्लामी ने सरप्राइजिंगली जो आम तौर पर उनकी रिवायत से हट के है, जमात इस्लामी NA245 में उनका बड़ा अच्छा वोट बैंक है लेकिन वो वहाँ इलेक्शन नहीं लड़ रहे, PS115 में वो इलेक्शन नहीं लड़े, माजी में जमात इस्लामी हमेशा इलेक्शन लड़ा करती थी। बात करूंगी कि फिर इस हवाले से अगर हम बात करें तो सियासी तौर पर क्या नतायज निकल सकते हैं मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लिए, एक छोटा सा ब्रेक ले लें, ब्रेक से बाद रफकत महमूद साहब से और अली रजा अब्दी साहब से इस हवाले से बात होगी, स्टे ट्यून्ड। वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। शफकत साहब, पहले आपसे मैं बात करना चाहूंगी कि मुख्तलिफ मवाके पे आपकी जमात, इमरान खान साहब और आप तमाम लोग मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के हवाले से ये तमाम बातें ही करते चले आए हैं, उनके जो ताल्लुकात उस्तवार करने की बात होती है रॉ के साथ या फिर उनके अस्करी विंग की बात की जाती है, इस हवाले से जो मजहर अब्बास साहब की स्टोरी आई है उसमें आपको क्या लग रहा है, क्या कोई नई चीज है आपके लिए, और खासकर 7 तारीख को होने वाला बाय इलेक्शन कितना क्रूशल है, टाइमिंग कितनी क्रूशल है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के लिए? देखें, जहां तक खबर के ताल्लुक है उसमें नई बात तो यह है कि कोई बड़ा सीनियर लीडर जो है वो गिरफ्तार होने वाला है, तो इस लिहाज से बिल्कुल नई बात है और एक ब्रेकिंग न्यूज़ कह लें या एक इंकशाफ है, लेकिन उसके अलावा जो अमूमी तौर पे बात है वो तो कोई नई नहीं है, हम तो बड़ी देर से यही कह रहे हैं कि तहरीक अपना MQM का एक अस्करी विंग है और एक बाकी जो उनका नॉर्मल पॉलिटिकल विंग है या उनके सपोर्टर्स हैं, मैं यहाँ ये कहता चलूँ कि बेशुमार तादाद में जो MQM के सपोर्टर्स हैं वो मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं, वो अच्छे शहरी हैं और उनकी जो पॉलिटिकल लीडरशिप जिनके साथ हमारी इंटरेक्शन होती है वो भी बड़े अच्छे लोग हैं, लेकिन MQM के अंदर एक बड़ा अंसर ऐसा भी था जो कि अल्ताफ हुसैन साहब इस्तेमाल करते थे कंट्रोल रखने के लिए, और वो था उनका मिलिटेंट विंग जिसमें टारगेट किलर्स भी थे, बताखोरी में भी वही लोग यूज़ होते थे, और अब इसके बारे में तो इतनी एविडेंस आ गई है कि जो रिफ्यूट नहीं की जा सकती कि उनके लिंक जो थे वो बैरूनी ताकतों से भी थे, हिंदुस्तान के साथ जो लिंक है वो भी क्लियर आ गए हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि आम MQM का जो वोटर है उसका कोई लिंक है,
या जो आम जो उनकी पॉलिटिकल विंग के जो लीडर हैं उनका ताल्लुक है, लेकिन अगर उसमें से कोई ऐसा लीडर निकलता है पॉलिटिकल विंग में से जिसका ताल्लुक डायरेक्टली दहशतगर्दों का यानी कि उनके साथ भी है, मिलिटेंट विंग के साथ भी है, और उसका कोई रॉ से कनेक्शन निकल आता है, तो वो एक कन्फर्म करता है हमारे जहन में जो पहले ही हमारे जहन में था कि ये एक अंसर MQM में एग्जिस्ट करता है और ये डायरेक्टली अल्ताफ़ हुसैन साहब के अंडर आता है। तो अगर ये हो जाता है तो ये उसका एक इंकशाफ होगा, लेकिन उसका जवाब यही आएगा कि जी ये तो विक्टिमाइजेशन हो रही है, ये तो टारगेट किया जा रहा है MQM को। और जहाँ तक इलेक्शन का ताल्लुक है, ठीक है, इलेक्शन में मेरा ख्याल है कि MQM जो है उसको बर्तरी होगी, क्योंकि वो एक विक्टिम कार्ड प्ले कर रहे हैं बड़ी देर से, अब भी विक्टिम कार्ड प्ले करेंगे कि जी हमारे पे बड़ा हमले हो रहे हैं, हम बड़े मासूम हैं, उसका लोग रिस्पॉन्ड करेंगे। अच्छा, लेकिन उसका ये चलें दो बातें हो गई। पहले अली रजा आबदी साहब से मैं जवाब ले लूं, इलेक्शन वाली बात पे बाद में आएंगे, पहले जो शफकत साहब ने बात की विक्टिमाइजेशन वाली के आपका जवाब यही होगा, तो अली रजा आबदी साहब से भी पूछ लेते हैं कि सर आपके लिए ये खबरें कैसी हैं। एक तो अस्करी विंग के साथ ताल्लुकात की बात, अस्करी विंग के रॉ के साथ ताल्लुकात की बात, और फिर टॉप पार्टी लीडर्स की उस मिलिटेंट विंग के साथ ताल्लुकात की बात। व्हाट्स न्यू फॉर यू इन दिस स्टोरी? बहुत शुक्रिया सादिया। ये अभी से नहीं, मेरे ख्याल में 92 से ही चल रहा है, और आई थिंक कोई एक दफ़ा नहीं, हज़ारों दफ़ा ये चीज़ें आई हैं। रॉ के हवाले से पहले जिनापुर का नक्शा भी आया था, फिर खुद ही रद्द भी किया गया था उन्हीं फोर्सेस की तरफ से। इसी तरह हकीम सईद साहब के कत्ल का भी आया था मामला, वो भी क्लियर हो गया, और बेशुमार अभी ख़ास तौर पर पिछले 3 साल से तो बड़े लीडर की गिरफ्तारी होना, तो हमारे तो 4 बड़े लीडर्स ऑलरेडी कराची से गिरफ्तार हो चुके थे, जिस पे रेंजर्स आई आके आमिर खान भाई, कमाल मलिक, शाहिद पाशा, कमर मंसूर, इनको भी लेके गई। और अब अगर फ़र्ज़ करें, ये कहा जाता है कि जी कि रेंजर्स की चौकियों पे जो के हमले हुए हैं, और इससे पहले हमेशा वो हमले या तो पीपल्स अमन कमेटी ने किए या फिर हमेशा कलदम तंजीम के लोग उसमें से पकड़े गए। अब बेशक आप ये भी मुत्तहिदा पे डाल दीजिए, कोई आपको रोक तो नहीं सकता इस पे, और इसको जब ये डाल देंगे उसके बाद मजर साहब आपके साथ ही वहीं पर मौजूद हैं कोई स्टोरी में, जाहिर है वो उनके जो सोर्सेज हैं या वो एविडेंस की बुनियाद पर ये बात कर रहे हैं, तो बड़े रहनुमा की गिरफ्तारी एक बड़ी खबर तो है सर। बड़े रहनुमा की गिरफ्तारी तो मैं कुछ चंद नाम ले लेता हूँ, जिसमें आमिर खान भाई हैं हमारे जो सबसे सीनियर हैं, फिर फारूक सत्तार साहब हैं, और एक दो और इस तरह के सीनियर्स हैं। उनमें से अगर ये जब सारे अरेस्ट हो चुके हैं तो वो भी अरेस्ट हो सकते हैं, हम भी अरेस्ट हो सकते हैं, वो तो स्टेट का काम है, जिसका मर्जी दिल चाहे जिसके ऊपर जो कुछ भी डाल दे, डालने के बाद उसको अरेस्ट कर ले, ये कोई मुश्किल काम थोड़ी है। आपने देख लिया कि पिछले 3 साल से जो ऑपरेशन हो रहा है, तकरीबन 4.5-5 हज़ार कारकुनान और लीडर्स हमारे अरेस्ट हुए हैं, और उसमें से कितने हैं जो कि टारगेट किलर साबित भी हुए हैं, और कितने हैं जो कि ये साबित हुआ कि अल्ताफ़ भाई जो है उनको वहां से इंस्ट्रक्शंस देते थे, या फिर पार्टी के कुछ लोग उसको इंस्ट्रक्शंस देते थे, या फिर इनका कोई रॉ से ताल्लुक रहा है। ये तो पिछले 3-4 साल से बड़ा रेगुलरली चल रहा है साथी, एंड इट्स नॉट अ बिग डील। आप करें, मैं कहता हूं जरूर करिए, और इस इलेक्शन से पहले जरूर करिए, क्योंकि इलेक्शन के इसका जवाब आवाम देती है, आवाम को पता है कि यह क्या कहानी चल रही है, आवाम को पता है कि किस तरह कॉर्नर किया जा रहा है। अनीस कायम खानी, वसीम आफताब, मेरी बात सुनिए, आपको नजर आ रही है क्यों? क्योंकि वो कहते हैं विक्टिम कार्ड प्ले करते हैं, तो विक्टिम बनाना मना कर, खत्म कर देना उसको, ज्यादतियां करना खत्म कर दें, फिर हम विक्टिम कार्ड नहीं प्ले करेंगे। जब आप ज्यादतियां करेंगे तो फिर जब उसके साथ उसके बरस दूसरी चीज आपने इस इंट्रोड में की कि जी PSP जो है, पाक्सर जमीन पार्टी जो है, उसका क्लैश हुआ, तो यहां पे मीरपुर खास में सिर्फ मुत्तहिदा के कारकुनान को क्यों पकड़ा गया? उनके कारकुन भी पकड़ते, उनको तो आपने इजी एक्सेस पुलिस प्रोटोकॉल में उनको घर तक भेज दिया वहां पे। उनके उन्होंने जो औरतों पे तशद्दुद किया उसकी तो FIR नहीं काटी आपने, 14 साल का लड़का आप उठा के ले गए और उसके ऊपर भी आपने FIR काट दी। ऑफिस जो है हमारा जोनल ऑफिस, बात करूंगी पाकसर जमीन पार्टी क्यों, उनके हवाले से जो खबरें आ रही है उस पर भी बात होगी, अनीस कायम खानी साहब के हवाले से भी बात होगी, लेकिन मजहर साहब जौली साहब ने बात की जिसका मर्जी जो दिल चाहता है वो कह देता है, कर देता है। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के हवाले से हमें विक्टिम बनाया जा रहा है। मजर साहब, ये बात जो बहुत अरसे से हम सुनते आ रहे हैं कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट दहशतगर्द जमात और अस्करी विंग और ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, लेकिन कहीं पर भी एविडेंस होने के बावजूद भी क्यों नाकाम है हमारी एजेंसीज, अथॉरिटीज जिन्होंने ये काम करना है, कि वो कुछ साबित नहीं कर पा रही, अदालतों में चीज साबित नहीं हो पाती?
देखिए उसकी एक वजह तो चूंकि मैं ये पिछले 25-30 साल से रिपोर्ट करता आ रहा हूँ, इसलिए मुझे ये पता है कि पीपल्स पार्टी के साथ भी माजी में, अब की बात नहीं करता मैं, लेकिन माजी में ऐसा ही होता था। हमारे यहाँ मेरे पास बेशुमार GITs शायद मेरी अपनी आर्काइव्स में पड़ी हों, उन GITs को देख के, उन खबरों को देख के, ऐसी ऐसी हेडलाइंस हैं जो हेडलाइंस को आप फुल स्टॉप कॉमा भी हटा नहीं चेंज करेंगे और आपको वही की वही चीज़ें आज भी नज़र आती हैं। अब देखिए 19 मार्च को MQM के गालबन 19 मार्च को ही 90 पे रेड हुआ था, आज से एक तकरीबन साल भर होता जा रहा। उसके बाद आज तक वो नेटो के जो असला था उसका क्या बना केसेस का? तो हमारे यहाँ प्रॉब्लम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही हो रही है कि आप बहुत सॉलिड, अपने बकौल आप बहुत सॉलिड एविडेंस लेकर आते हैं, लोगों को पेश करते हैं, गिरफ्तार करते हैं, लेकिन वो फिर मंतकी अंजाम तक चीज़ें नहीं पहुंचती आपके लिहाज से। अब इन्होंने हकीम सईद के मर्डर की बात की, हकीम सईद के मर्डर के केस में, और उस वक्त के अगर आप IG DIG से बात करें ना, वो आपको बहुत ही सनसनी खेज चीज़ें बताएंगे कि किस तरीके से एक सही केस को भी गलत कर दिया जाता है। रॉन्गली इम्प्लीकेट हो सकता है कि इन्हीं के कुछ लोग इन्वॉल्व हों, लेकिन जिस बंदे को आपने पकड़ लिया वो शायद इन्वॉल्व ना हो। तो यहाँ भर्ती जो होती है ना, केसेस में भर्ती करना, ये चीज़ों को ख़राब करती है। अब इस वक्त जो वो कह रहे हैं, वो जो दावे कर रहे हैं, उनके बकौल उनके पास ऐसे शवाहिद हैं कि जिसकी बुनियाद पे ये सारी चीज़ें जो जिनकी मैंने अपनी उसमें तजिए में भी निशानदेही की है, उनके बकौल उनके पास ऐसे शवाहिद हैं। अब ये शवाहिद जब अदालत में नहीं आते या अदालत से साबित नहीं होते जी, या अदालत से वो बरी हो जाते हैं, उसका नतीजा उल्टा होता है। उसका नतीजा ये होता है कि उस पार्टी की और उन लोगों की पॉलिटिकल सपोर्ट में इजाफा होता है। दूसरी बात ये कि MQM का जो प्रॉब्लम है और MQM का जो उनके चीज़ें हक में जाती हैं, एक MQM फैक्टर है और दूसरा उर्दू स्पीकिंग फैक्टर है। ये जो फैक्टर है इसमें अनफॉर्चुनेटली जो दीगर सियासी जमातें हैं वो उन फैक्टर को उस तरीके से उजागर नहीं करती, जिसका सारा फायदा जो है वो MQM को जाता है। तो MQM को अल्टीमेटली उन चीज़ों का बेनिफिट होता है कि इट्स दी ओनली पार्टी उनके नज़र में कि जी जो उनके इश्यूज़ पे बात करती है, चाहे वो उन इश्यूज़ को उन्होंने पूरी तरह हल किया हो नहीं किया हो, लेकिन वो समझते हैं कि जी यही लोग हैं, इसके अलावा कोई दूसरा उन इश्यूज़ सही है कि वो उनकी बात करते हैं, उनके राइट्स की बात करते हैं, हर फोरम पर जो है उनके लिए आवाज उठाते हैं। मैं एक ब्रेक ले लूं यहाँ पर, ब्रेक से कर जो मजहर साहब ने बात की काफी अहम बात है, और मेरा सवाल भी यही था कि जब किसी भी एक जमात, और खासकर क्योंकि हम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के हवाले से स्पेसिफिकली बात कर रहे हैं, कि इल्जामात तो लगते हैं। हमने देखा कि मुख्तलिफ वीडियोस भी आ गई, उसमें वो सौलत मिर्जा की वीडियो हो या अजमल पहाड़ी की वीडियो हो, बहुत सारी बातें भी की जाती हैं, लेकिन उसके बाद मंतकी अंजाम तक ये चीजें क्यों नहीं पहुंचती? मैं शफकत साहब से भी ये सवाल करना चाहूंगी आफ्टर दिस ब्रेक। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। शफकत साहब, आपने जो बात की थी कि विक्टिम कार्ड इस्तेमाल करती है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, तो ये वाली चीज़ कितना इस आर्ग्यूमेंट को या इस दलील को बावजन करती है कि अगर आप वाकई में ठोस सबूत और शवाहिद होने के बावजूद तमाम इल्जामात जो मुत्तहिदा पर लगाते आए हैं और मामलात अदालतों में जाने के बावजूद वहां पर साबित नहीं हो पाते, कोई मंतकी अंजाम नहीं पहुंचता, तो फिर वो विक्टिम तो खुद ही पार्टी को बनाकर पेश कर दिया जाता है? एक बात तो दुरुस्त है कि पाकिस्तान में अदालतों का निज़ाम इतना कमज़ोर है कि वहाँ पे कोई कुछ भी साबित करना जो है या प्रोसिक्यूट करके पनिश करना जो है वो आसान नहीं है, डिलेज हैं, और जितने भी लोग जो चाहे वो कातिल हों, चाहे वो करप्ट हों, चाहे वो बैंकों को जिन्होंने लूटा हो, वो सारे के सारे इस बीमार जो निज़ाम है उसके पीछे सहारा लेते हैं और हमेशा कहते हैं कि जी कन्विक्शन ही। लेकिन जहाँ तक परसेप्शंस की तासुरात की बात है, ये बिल्कुल दुरुस्त बात है कि अगर किसी पे कन्विक्शन सही तरीके से नहीं होगी तो लोग उसको कबूल नहीं करेंगे। दूसरी बात एक और है, वो ये है कि जो तनाजर है कराची की, वहाँ पे जो हमारे हाजिर भाई हैं जो हिंदुस्तान से हिजरत करके आए हैं या उनके जो अब नई पौध ने जन्म लिया है, वो महसूस करते हैं कि उनको उनके ख़िलाफ़, यानी कि वो एक लिहाज से अपने आप को इनसिक्योर महसूस करते हैं, अपने आप को गैर महफूज महसूस करते हैं, और इसलिए उनके जो भी सियासी कह लें या तासुरात हैं उनके, वो उसी
इस तनाजर में शेप होते हैं, यानी कि वो गैर महफूज हैं, तो वो एम क्यू एम क्योंकि उनकी बात करती है इसलिए वो एम क्यू एम को बहुत सारे गुनाह माफ़ करने के लिए तैयार हैं। वो इस हद तक गुनाह माफ़ करने के तैयार हैं कि जो इल्ज़ाम अल्ताफ़ हुसैन साहब पे लगे हैं या बाकी लोगों पे लगे हैं उसको भी माफ़ करने के लिए तैयार हैं। जब तक कोई और जमात ऐसी नहीं होती, और इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ एक ऐसी जमात होगी, जो अब तक और ऐसी कोई जमात नहीं आती जो कराची में लोगों को अदब तहफ़्फ़ुज़ का जो एहसास है, खास तौर पे महाजर कम्युनिटी को, ठीक है, उसको अच्छा आप कहते हैं तहरीक इंसाफ फिर वो जमात होगी जो वही एहसास लोगों को दिला सके जो मुतहदा कौम मूवमेंट दिलाती है या कोई और, मेरा ख्याल है मैं एक सवाल सर शफकत साहब आप ही से, आप कहते हैं तहरीक इंसाफ वो जमात होगी, तो ये जो पाक सर जमीन एक नई जमात हमारे सामने आई है, क्योंकि आपके भी हमदर्दियां तो उस जमात के साथ हैं, इमरान खान साहब भी कहते हैं वो जो कह रहे हैं सही कह रहे हैं, इमरान इस्माइल भी जाकर उनके लोगों से मुलाकात करते हैं, कल शाह महमूद कुरैशी ने भी रजा हारून से मुलाकात की, तो ये जमात के हवाले से भी बताइएगा। अनीस कायम खानी साहब पर भी तो कह रहे हैं कि कोई एक्शन होगा, अदालत ने आज भी इजहार बरहमी किया कि उन्हें गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया। देखें, अगर पाक सर ज़मीन जमात कोई अच्छी बात करती है तो हम कहेंगे अच्छी बात करती है, अगर बुरी बात करेगी तो हम कहेंगे बुरी बात करती है। हमारा उनसे कोई राबता इस लिहाज से नहीं है, हमने कोई इत्तेहाद नहीं किया हुआ, हमने कोई इकट्ठे चलने का कोई वादा नहीं किया। हम तो सिर्फ ये, जब वो ये अंदर के लोग हैं, ये घर के भेदी हैं, इनको सब पता है कि क्या हुआ है, अगर वो बात आगे करते हैं और सही बात करते हैं जो कि हमें पहले से उसका इदराक है, तो हम तो कहेंगे कि उनकी बात की तायद करेंगे। लेकिन हमारा कोई सियासी इलहाक नहीं है पाक सर ज़मीन जमात से। और दूसरी बात यह है कि तहरीक इंसाफ जो है वो कराची में उसकी एक अपनी हैसियत है, अपनी पोजीशन है, 8.5 लाख वोट हमने पिछली इलेक्शन में लिए हैं कराची से, तो इसलिए हम कराची के एक साइजेबल अवाम को रिप्रेजेंट करते हैं और इंशाल्लाह आइंदा भी करेंगे। मैंने सिर्फ आपको एक तजियाती तौर पर यह कहा था कि जब तक महाजर कम्यूनिटी यह महसूस करती है कि एम क्यू एम ही उनके अदम तहफ़्फ़ुज़ को दूर कर सकती है या उनका ख्याल रख सकती है, तो वो इनके सारे गुनाह जो हैं वो माफ़ करने के लिए तैयार हैं। और जब भी बाई इलेक्शन आता है वो गुनाहों की के होते हुए भी वो समझते हैं कि और उनका चारा नहीं है, इन्हीं को वोट देते हैं, लेकिन ये तब्दील होगा और इंशाल्लाह तहरीक इंसाफ के हक़ में तब्दील होगा। सही है। तो अली रजा आबदी साहब, शफकत महमूद साहब तो कहते हैं ये चीज़ तब्दील होगी जब तक महाजरों को कहीं और वही चीज़ नहीं मिलती जो मुतहदा कौम मूवमेंट वादे करती है या दावे करती है, और तहरीक इंसाफ के हवाले से वो बहुत होपफुल हैं कि वो जमात बनेगी जो जगह लेगी मुतहदा कौम मूवमेंट की। ये बताइएगा कि पाक सर ज़मीन के हवाले से जो चलें, शफकत साहब तो कहते हैं कि हमारा कोई इल्हाक नहीं है, लेकिन आप लोग भी बारहा ये बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरी तरह से PSP को, यहाँ पर पाक सर ज़मीन पार्टी को आप लोगों के खिलाफ इस्तेमाल करने की कोशिश कर रही है, तो आपको वाकई लगता है कि कर पाएंगे? नहीं जी, तहरीक इंसाफ पहले अपने आप को खुद ही संभाल ले पूरे पाकिस्तान में जो इनके साथ हो रहा है और हुआ है बाई इलेक्शंस में, जब से ये 2013 का एक झाग उठा था और वो बैठना शुरू हो गया, ये अभी तक 2013 में ही फंसे हुए। अभी बलदियाती इलेक्शन हुए हैं, उसमें तहरीक इंसाफ के साथ पूरे पाकिस्तान में जो हुआ है वो भी सबने देख लिया है। तो ये अपनी जमात को संभालने वो बेहतर है। इनका तो कराची में तो कोई भी एंटी MQM पार्टी खड़ी होगी उसके साथ ये खड़े हो जाएंगे। ये तो अहले सुन्नत वल जमात के साथ खड़े हो जाते हैं, तो जमात इस्लामी के साथ खड़े हो जाते हैं, ये तो ANP के साथ खड़े हो जाते हैं, जो भी एंटी मुत्तहदा पार्टी होगी उसके साथ ये खड़े होते हैं, और यही हमारे लोग भी। तो इसलिए आपको लगता है कि पाक सर जमीन के साथ भी रिश्ते शुरू हो गए हैं? तो पाक सर जमीन के साथ इनका रिश्ता जो है या नहीं है मैं नहीं जानता, लेकिन इनको थ्रेट होनी चाहिए अगर पाक सर जमीन पार्टी आती है यहाँ पे, तो वो इनके लिए थ्रेट है, मुत्तहदा के लिए थ्रेट नहीं है। और ये उसके साथ जो अब बेगानी शादी में अब्दुल्ला दीवाना की तरह कूद आते हैं और उनको सपोर्ट करते हैं, और जैसे कल शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी बड़े जोर से बोला कि जी मीरपुर खास में ऐसा नहीं होना चाहिए, तो मैं याद कराता हूँ PTV के साथ जो किया, पार्लियामेंट के साथ जो किया, GO के साथ जो किया, रिपोर्टर्स और एंकर्स के साथ लोधरा जंग और गुजरांवाला में जो ये इनके क्लैशेज हुए इनके कारकुनान के साथ, तो वो भी तो ये एक्सेप्ट करें ना कि फिर ये भी करते थे, इनके पास भी मिलिटेंट विंग्स हैं, इनके पास भी इस तरह के लोग हैं जो कि ये काम करते हैं। तो मुत्तहदा कौमी मूवमेंट को सिंगल आउट करने के लिए सारी पार्टीज एक जगह पे हो जाती है। बिल्कुल, आपके भी बहुत सारे बेशुमार कत्ल हुए हैं जी, ऐसी बात नहीं है, आप लोग अपने हिसाब किताब देखें खुद ही। और मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पे जितने भी कत्ल हैं उनको सारे, तो वो करने वाला कौन है, लीडरशिप को कत्ल करने वाला कौन है, वो भी तो पकड़िए ना, उन लोगों को भी पकड़िए, सिर्फ मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के ऊपर
किसने किया कत्ल जी इमरान फारूक को, आप मुझे आज बता दीजिए, साबित कर दीजिए। आज तक क्यों नहीं साबित हो सक रहा कि इमरान फारूक के जब स्कॉटलैंड यार्ड यहाँ पे आके उनको चार तीन लड़के दिखाए जिसमें से एक लड़का तो मार भी दिया, वो लड़के जब दिखाए वो कहते हैं कि जी पसंद नहीं आ रहे और वो स्कॉटलैंड यार्ड के लिए उन्होंने आपको याद होगा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि बरतानवी हुकूमत से जो तावुन हम जिसकी तवक्को कर रहे थे वो नहीं मिला। बरतानवी हुकूमत ने सादिया मुझे खत्म करने दीजिए, Let me finish. बरतानी हुकूमत अगर करना चाहती तो वो यहाँ पे जो लड़के पकड़े हुए थे उनको लेके जाती, वो भी आपको याद होगा कि बरतानी हुकूमत तावुन नहीं करती। तावन क्यों नहीं करेगी, तावन बरतानवी हुकूमत के साथ अगर आप ये जाली केस लेके बैठेंगे तो वो जो अपने हिसाब से कह रहे हैं स्कॉटलैंड यार्ड के ये लोग हमारे हिसाब से नहीं है कि ये कातिल हैं, और फिर ये कहते हैं कि जी उनके कोई डॉक्यूमेंटेशन वहां से भूलिए जो जिसमें बरतानवी हुकूमत स्कॉटलैंड यार्ड ये कहती है कि बात अरे छोड़े सर बरतानवी हुकूमत के सियासी मकासद, तो फिर तो वो तो सबसे ज्यादा खान साहब को उनको रखना चाहिए क्योंकि वो तो उनके जो यहूदी लॉबी जो चल रही है उसके साथ जो अभी इलेक्शन भी लड़ने जा रहे हैं मेयर का जो कि उसको जैक गोल्डस्मिथ को सपोर्ट कर रहे हैं, तो उस बात पे फिर वहां से आइए, ठीक है ना। अच्छा अब आप बरतानवी हुकूमत ने जब स्कॉटलैंड यार्ड ने कह दिया कि ये लड़के नहीं है, फिर उसके बाद आपने केस यहां पे शुरू कर दिया, एफआईआर पाकिस्तान में कटवा दी, और फिर आपने उनसे कुछ दस्तावेजात मांगी जिसमें स्कॉटलैंड यार्ड ने बोला कि ये ट्रायल में अंडर इन्वेस्टिगेशन केस है, इसके हम डॉक्यूमेंट्स आपको नहीं देते, हम नहीं दे सकते उनके कानून के मुताबिक, तो ऑल ऑफ अ सडन सरफराज मर्चेंट पैदा हो जाते हैं जिनके पास एक डॉक्यूमेंट आ जाता है जो कि कहता है कि स्कॉटलैंड यार्ड ने उनको दिया हुआ डॉक्यूमेंट। मतलब ये कुछ आपके अंदर के लोग हैं। अच्छा मैं इसी चीज पे मजे से क्योंकि आपने इसका जिक्र भी किया है कि अगर ये अहम गिरफ्तारी इस दौरान अमल में आ जाती है कि अब चंद हफ्तों में दोबारा से डॉक्टर इमरान फारूक मर्डर केस और मनी लॉन्ड्रिंग केस के हवाले से आपने बल्कि लिखा है कि व्हाइल थिंग्स वर ऑलरेडी बैड इन लंदन, तो क्या अभी भी वो इतनी ही बुरी हैं? अली रजा आबदी साहब तो कहते हैं कि यहाँ पे भी आपने क्या कुछ नहीं निकला, आपने झूठे केसेस बना लिए। देखिए यहाँ जो केस बना ये मेरा ख्याल है बहुत ही प्रीमेच्योर डिसीजन गवर्नमेंट ने किया है। पहली चीज ये कि बात बहुत ज्यादा पहले से आया थी कि वो डॉक्टर इमरान फारूक के मर्डर के बाद यहाँ तीन लोग गिरफ्तार हो गए थे, उसके बाद ना गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उसकी कोई वजाहत दे पाई कि वो लोग इतने साल वो क्यों रखे रखे, इमीडिएटली क्यों नहीं हैंड ओवर किए गए, वो कोई तो रीज़न होगा। अगर एक शख्स का मर्डर लंदन में हो गया है तो उसके बाद आपने अगर यहाँ लोग पकड़े हैं तो उसके वो जो गैप है वो गैप हमेशा अक्यूज के फेवर में जाएगा। ये स्टैंडर्ड है, ये मैंने कोर्ट रिपोर्टिंग की हुई है, मैं जानता हूँ कि ये बड़ा स्टैंडर्ड है कि अगर आपने उसकी गिरफ्तारी शो कर दी, उसकी गिरफ्तारी शो नहीं भी की और मुसलसल खबरें आ रही हैं, आपकी तरफ से कोई डिनायल नहीं आ रहा और उसके बाद तीन चार साल बाद आप उसको सरफेस करते हैं, तो वो केस आपने ऑलरेडी खत्म कर दिया है, वो केस ऑलरेडी डेड हो गया है। अब कम से कम इनकी हद तक मैं बात कर रहा हूं, आगे नए एविडेंस आते हैं और फिर आपने यहां केस बना दिया। अब यहां केस से लीगली लोग जानते होंगे, बेहतर होंगे, लेकिन अगेन पहला क्वेश्चन जो अदालत में जब ये ट्रायल शुरू होगा तो पहला क्वेश्चन तो यहां आएगा कि उनकी गिरफ्तारी हुई कब थी, डेट ऑफ अरेस्ट क्या है, प्लेस ऑफ अरेस्ट क्या है। सही, ये जो सारी चीजें हैं ये इस केस को ऑलरेडी कॉम्प्लिकेट कर दिया गया है, कॉम्प्लिकेट हो गया है ये केस, उसमें कौन इन्वॉल्व है कौन नहीं है, मनी लॉन्ड्रिंग बिल्कुल इसी तरह। ठीक है, एक ब्रेक ले लूं मजर साहब, एक ब्रेक ले लूं और उसके बाद वापस आके आपने अपनी स्टोरी में एक सवाल छोड़ा है पढ़ने वालों के लिए समझने वालों के लिए, लेकिन मैं उसी सवाल का जवाब आपसे लेने की कोशिश करूंगी कि आपका तजिया क्या कहता है आफ्टर दिस ब्रेक। जी मजहर साहब आपके सवाल का जवाब आप ही से लेने की सर कोशिश करूंगी। आर द सिंध एंड फेडरल गवर्नमेंट्स रेडी टू बैक द अथॉरिटीज एंड सीक अ बेल आउट पैकेज फॉर द एमक्यूएम? नहीं, ये मैं थोड़ा सा रिपीट करेंगे, मैं थोड़ा सा भूल रहा था, क्या लिखा है? सर आपने कहा ना कि सिंध और फेडरल गवर्नमेंट्स रेडी टू बैक द अथॉरिटीज एंड सीक अ बेल आउट पैकेज फॉर द एमक्यूएम, ये सवाल आपने छोड़ा, आपको क्या लगता है कि वाकई में ये सिंध की और फेडरल हुकूमत जो है वो अथॉरिटीज के साथ जाएगी या नहीं जाएगी?
नहीं, मुझे नहीं लग रहा। देखिए जो सूरत हाल इस वक्त है, जो माजी में एमक्यूएम के साथ नहीं हुई, और ये एमक्यूएम का डायलेमा है, एमक्यूएम ने इस चीज़ को एड्रेस नहीं किया। माजी में 92 में ऑपरेशन हुआ मुस्लिम लीग नून ने, उस वक्त नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी, तो पीपल्स पार्टी ने एमक्यूएम के साथ आके खड़ी हो गई। 94 में फिर पीपल्स पार्टी ने एमक्यूएम के खिलाफ ऑपरेशन किया, तो मुस्लिम लीग नून किसी ना किसी हद तक। इस वक्त जो सिचुएशन है वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ एमक्यूएम के ताल्लुकात इंतहाई निचली सतह पे हैं, बिल्कुल ख़राब हो गए हैं, और वो उसको उसका रिवाइवल भी कम से कम नहीं नज़र आ रहा। मुस्लिम लीग नून वन स्टेप फॉरवर्ड टू स्टेप बैकवर्ड की पॉलिसी पे है कि आप एक एग्रीमेंट करते हैं एमक्यूएम के साथ मॉनिटरिंग कमेटी का, फिर वो एकदम हवा में उड़ जाता है, लगता है कहीं से प्रेशर आ जाता है, कहीं बातचीत चलती है। अब और पहली मरतबा हो रहा है जब से एमक्यूएम का ये प्रोसेस शुरू हुआ है, पहली मरतबा है कि ना सिंध गवर्नमेंट ने 2013 के बाद और ना मुस्लिम लीग नून ने मरकज में और सिंध में एमक्यूएम को हुकूमत में शमूलियत की दावत नहीं दी। ये जो सिचुएशन है ये एमक्यूएम के लिए बड़ी वेकअप कॉल है कि ये इस वक्त एक ऐसी शदीद पॉलिटिकल आइसोलेशन का शिकार है। तहरीक इंसाफ की सिर्फ मैं बात कर दूं, आसादिया शफकत महमूद साहब क्योंकि मौजूद हैं, तहरीक इंसाफ ने मुझे नजर ये आता है कि तहरीक इंसाफ ने वो अपॉर्चुनिटी मिस कर दी है। अब वो उसको दोबारा किस तरह रिवाइव करेंगे? 2013 के जिस वोट बैंक की शफकत साहब बात कर रहे हैं, उसके बाद उन्होंने वो वोट बैंक इंटैक्ट नहीं रखा, उसके बाद उनकी वो एक्टिविटीज कराची में नहीं नजर आई, और जिसका नतीजा उनको NA 246 में मिला। अब NA 245 में भी क्यों नहीं इमरान खान और उनकी सेंट्रल लीडरशिप ने आके यहां उस तरह कैंपेन चलाई जिस तरह 246 में चलाई थी? इसका मतलब ये हुआ कि आपने कराची में वो अपॉर्चुनिटी नहीं ले रही, 2013 का वोट बैंक जो है वो इंटैक्ट नहीं रखा, अपॉर्चुनिटी जो है वो खो दी। मैं शफकत साहब से इसका जवाब दे लूं, फिर आपने जो बात की वफाकी हुकूमत के हवाले से उस पर भी मजीद बात करेंगे। जी शफकत साहब जी, एक तो बात यह है कि जो 246 में हमारे वोटों का तनासिब था वो एग्जैक्टली वही था जो 2013 में था। ये एमक्यूएम के घर की सीट है, हमने उतने ही वोट लिए थे तनासिब के लिहाज से जितने हमने बाय इलेक्शन में लिए। दूसरी बात यह है कि अपॉर्चुनिटी खोना ना खोना सियासत में इस किस्म की हम मेरा ख्याल है कि फाइनल कंक्लूसिव जजमेंट नहीं दे सकते। और अभी ठीक है, लोकल बॉडी इलेक्शन में हमें एक सेटबैक मिला है, लेकिन इंशाल्लाह आगे बढ़ रहे हैं। और तीसरी बात, मैं अपने भाई अली रज़ा अब्दी साहब से ये गुजारिश करूँगा कि आप तो ऐसी बात कर रहे हैं जैसे हम आप पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं। जितने भी इल्ज़ाम आप पे लग रहे हैं वो आपके अंदरूनी लोग लगा रहे हैं। आप ही के साथी थे मुस्तफ़ा कमाल, आप ही के बड़े ही अहम साथी थे अनीस कायम खानी, उसके बाद ये सरफराज मर्चेंट साहब को अल्ताफ़ हुसैन के बड़े करीबी लोगों में से थे। निकाल तो दिए अपने लोग, आपके घर के घर का बेदी लंका ढाई जा रही है, तो ये आप हमें क्या कहते हैं? अपने जो जो आपके भी जब निकाले जाते हैं आपके पीछे लगा रहे होते आपके साथ थे उन्होंने। अच्छा वैसे शफकत साहब एक चीज और भी बताइएगा, आप कहते हैं कि इनके अपने लोग हैं जो पाक सरजमीन पार्टी बना के अब वो इनके राज जो हैं वो अफशा करने की कोशिश कर रहे हैं, तो डॉक्टर फारूक सत्तार साहब ने जो कल बात की थी कि जो रेफरी है ऐसा ना हो कि दोनों को ही येलो कार्ड दिखा दे। नहीं देखें, इनकी ये तो इनके लिए अच्छी सियासत है कि ये जब भी इनको कोई इंकशाफ आते हैं, जब पता लगता है कि कोई बड़ी बात निकली है, तो ये फौरन एक लबादा अपने ऊपर ओढ़ लेते हैं कि जी हम तो मारे गए, हम बहुत ही विक्टिम हैं। तो वो एक करेंगे क्यों नहीं करेंगे, यही करेंगे कि जी हमारे साथ ज्यादती होती है, हमेशा ज्यादती होती है, कल भी थी। हालत यह है कि हज़ारों कत्ल कराची में एमक्यूएम के मिलिटेंट विंग ने किए हैं। कराची से भत्ता लेके मनी लॉन्ड्रिंग करके इंग्लैंड जाता था, ये सारी दुनिया को पता है। अब ये इसको अब ये कहना कि जी ये हमारी तरफ से तो बयान नहीं आ रहे, ये अब रोज़े रोशन की तरह, ये अल्ताफ़ हुसैन साहब के अपने बयान हैं जिसमें उन्होंने फॉरेन फोर्सेस को दावत दी है कि वो आए और यहाँ आके कराची में इंटरवीन करें। जो दिल्ली में उन्होंने बयान दिया वो भी आपके सामने आज से कई साल पहले। तो ये सूरत हाल है, इसमें कोई हम अपनी तरफ से कुछ घड़ नहीं रहे। हम्म,
ठीक है। अच्छा अली रजा आब्दी साहब, मैं चाहूंगी कि जो सवाल मजहर साहब से मैंने किया था और उन्होंने ही अपनी स्टोरी में सवाल उठाया भी है वफाकी हुकूमत के हवाले से और सिंध हुकूमत के हवाले से, कोई खास हालात जो है या ताल्लुकात पीपल्स पार्टी के साथ भी खुशगवार नहीं है, पीएमएलएन के हवाले से बारहा आपको शिकायत रहती है, इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से खुल के आप अपने खदशात और तहफुजात का इजहार कर रहे हैं, तो ऐसे में आपको लगता है कि जो अथॉरिटीज हैं जो ये सब कुछ कर रही हैं या जिनकी जिम्मेदारी है कि हर चीज को सामने लाया जाए, पब्लिक किया जाए, जो कोई भी इन्वॉल्व है चाहे आपकी पार्टी या किसी और पार्टी से, वो कोई बेल आउट पैकेज जो है वो आपके लिए लेने पर आमादा कर पाएंगी आपकी जमात के लिए उन अथॉरिटीज को? शादी इससे पहले भी अगर आप पास देखिए तो मुत्तहदा ने कभी भी अप्रोच नहीं किया इन बड़ी पार्टीज को, हमेशा ये लोग आए हैं मुत्तहदा के पास और आके हमेशा इनवाइट किया करते थे, और जब थोड़े अरसे के बाद मुत्तहदा को ये किसी तरह उसमें गवर्नमेंट से निकाल देते थे तो खुद की गवर्नमेंट गिर जाया करती थी। इस दफा जो 2013 में भी यही हुआ, 13 के बाद दिया करते थे या फिर मुत्तहदा खुद भी तो बहुत सारे मामलात पे नाराज होकर छोड़ दिया करती थी हुकूमतें, चाहे सिंध की बात कर लें, मतलब वो हालात ऐसे क्रिएट होते थे जिसकी वजह से मुत्तहदा को जाना पड़ता था। और 92 में भी 12 महीने और एक दफा 17 महीने हुकूमत में रहे, जिसका ये डंडोरा पीटा जाता कि जी हर वक्त ही हुकूमत में रहे। इस दफा भी 2013 के बाद 14 में भी कुछ 6 महीने के लिए थे लेकिन उसके बाद हट गए थे। देखिए बेसिक इशू कराची का जो है जो कोई भी नहीं एड्रेस कर रहा, वो मुत्तहदा जिसके लिए चीखती चिल्लाती है और जिसकी वजह से ये सारे के सारी डाइवर्जेंस क्रिएट होती हैं और दबाव आता है और मोड़ा जाता है। हम कहते हैं कि जी सेंसस कराया जाए, हम ये कहते हैं कि लोकल गवर्नमेंट सिस्टम को इनैक्ट किया जाए, पावर को डिवॉल्व किया जाए जो कि निचली सतह तक जाए, उस पर कोई भी नहीं बोलेगा। हम कहते हैं कि जी एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स पाकिस्तान में और क्रिएट होने चाहिए ताकि गुड गवर्नेंस हो उसकी वजह से। तो ये बहुत सारी चीजें हैं जो कि बेसिक्स हैं जो पाकिस्तान की इंप्रूवमेंट के लिए हैं, उसको चाहने के लिए। लेकिन बाकी पार्टीज जो कि तीनों सूबों में अपनी अपनी हुकूमतें कर रही हैं वो नहीं चाहती कि ये सारी चीजें आए, क्योंकि अगर कराची में आप सेंसस करा देंगे यहां का पॉपुलेशन और उसके हिसाब से डिलिमिटेशन जब हो जाएगी तो फिर पीटीआई से ज्यादा सीटें तो ऑटोमेटिकली मुत्तहदा कौमी मूवमेंट की सिर्फ कराची, हैदराबाद और मीरपुर खास से नेशनल असेंबली में आ जाएंगी। इसी तरह प्रोविंशियल असेंबली में भी सिंध में मुत्तहदा की सीटें इतनी बढ़ जाएंगी कि मुत्तहदा का चीफ मिनिस्टर आप इजाजत दें, मैं मजहर साहब से ले लूं कि जो आप बात कर रहे हैं कि वाकई में मजहर साहब ये इश्यूज हैं या जो मामला है कि रॉ से ताल्लुकात, तस्करी विंग, इसको बिल्कुल अलग रखकर डील करना चाहिए मुत्तहदा को इस वक्त खुद भी? लेकिन दोनों चीजों के अपने अपने जो है वो नेगेटिव्स भी हैं, और जिस तरह पॉलिटिकली अगर आप देखें तो जहां इख्तियारात वाली बात होती है, लोकल गवर्नमेंट्स की बात होती है, सिंध गवर्नमेंट को जो अर्बन सिंध है वो बहुत दूसरी निगाह से देखता है। और ये पीपल्स पार्टी के लिए सोचने का सवाल है कि जब आप लोकल बॉडीज लेवल में, हालांकि आपके आपके अपने मैनिफेस्टो में इसका हिस्सा है कि अगर आप बल्दियाती इदारों को इख्तियारात सिर्फ इस वजह से नहीं देंगे कि आपको ये नज़र आएगा कि जी कराची हैदराबाद में आपका मुखालिफ जो है उसका मेयर आ जाएगा, तो ये सोच उसको सियासी तौर पर नुकसान नहीं पहुँचाएगी। जिसके इख्तियारात आप सल्ब कर रहे हैं उसे सियासी तौर पे फायदा होगा लेकिन आपको नुकसान होगा। पीपल्स पार्टी ने कराची को लूज किया था। पीपल्स पार्टी 70 में कराची की सबसे बड़ी जमात थी, लोग कहते हैं मजहबी जमातें सबसे बड़ी थी, अगर आप स्टेटिस्टिक उठाएं तो पीपल्स पार्टी 70 में और 79 में जब लोकल बॉडीज हुए थे पीपल्स पार्टी सबसे बड़ी जमात बन के उभरी थी, और उसने उसका ऑलमोस्ट मेयर 79 में इलेक्ट होने जा रहा था, वो तो अगर एक काउंसिलर अगवानी होता तो मेयर इलेक्ट हो जाता। तो ये जो मुत्तहदा के इस वक्त खदशात हैं या जो मुतालबात हैं कंसेंसस होने, ठीक है कंसेंसस बिल्ड किया जाए मर्दमशुमारी के मामले पर, सेंसस होना चाहिए, और जिस तरीके से आपने खुद भी कहा इख्तियारात के हवाले से भी और मुत्तहदा भी ये डिमांड करती नजर आई है, तो इन मामलात को भी इग्नोर नहीं करना चाहिए और इससे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए भी मुश्किलात जो हैं वो बढ़ सकती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मजहर अब्बास साहब, अली रजा आब्दी साहब और शफकत महमूद साहब तीनों की तशरीफ आवरी का प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।